एक जंगल में एक छोटा पक्षी था जिसे गाना बहुत पसंद था एक दिन एक बड़े पक्षी ने छोटे पक्षी को गाते सुना बड़ा पक्षी इर्शा करने लगा और छोटे पक्षी से बोला गाना बंद करो तुम बहुत छोटे हो और तुम्हारी आवाज बहुत खराब है छोटे पक्षी ने कहा लेकिन गाना नहीं रोका वह हर दिन अभ्यास करती थी और उसकी आवाज दिन प्रति दिन बहतर होती गई कुछ दिनों बाद एक राजा जंगल से गुजर रहा था उसने छोटे पक्षी का सुन्दर गान सुना और बहुत प्रभावित हुआ उसने छोटे पक्षी को सुन्दर सुनहरा ताज पहनाया कहानी का नैतिक है अपने आप पर विश्वास रखो धन्यवाद देखने के लिए